आप देखेंगे तो यहाँ पे देखो बहुत सारे स्काई शॉट यहाँ पे लगे हुए हैं, ये छोटे लगे हैं, ये लगे हैं, तो दिए गए हैं। देखो इन हैंडल को पकड़ के उठा सकते हैं, आगे वाला फिक्स है और ये पीछे वाला मूवेबल है। इसको ऐसे चलाना है और अगर पोजीशन में दिक्कत हो तो ऐसे पकड़ लो, ऐसे पकड़ लो।